जी महाराज की जय हो। सारी माता बाणान माना जुड़ के राम राम। कत्तक की कहानी। कत्तक में सारो कत्तक नहीं नहाए जावे तो 5 दिन है कत्तक का रहे जी दे 5 भिक्खू कत्तक जरूर नहा ले तो भी पूरा फल मिलेगा। 5 भिक्खू की कहानी सुन ले। 5 भिक्खू की कहानी। एक साहूकार का बेटा की बहू थी। वह जिनके बहुत ही वक्त सुधियाँ उठकर गंगा जी नहाया करती थी। उठकर कार्तिक को महीना थो रोजाना गंगा जी नहाने जाती। पराये पुरुष को मुख को नहीं देखती। एक राजा थो जिनको भी रोजाना गंगा जी नहाने जातो और सोचतो कि मैं इतनी सुधियाँ उठकर नहाने आऊँ हूँ तो भी मेरे से पहले कौन नहा ले वह है। 5 दिन कार्तिक का रह गया तो उन सब 5 दिन कार्तिक का रह गया। उस दिन साहूकार की बेटे की बहू तो नहाकर जावे थी और राजा नहाने आवत हो तो फुड़को सुनकर वह जल्दी जल्दी नहा धोकर जाने लगी तो उसकी माला मोचड़ी गिर गया। राजा आयो माला मोचड़ी देख कर सोचो कि उन्हें उठा लिया और सोचो कि माला मोचड़ी इतना सुंदर है तो इन्हें पहनने वाली तो कितनी ही सुंदर होगी। और सारी नगरी में हिलो फिरा दियो कि जी की माला मोचड़ी हैं जी की मेरे कने आवे और उसकी माला मोचड़ी ले जावे। उस साहूकार की बेटे की बहू ने कहा दियो कि 5 दिन रह गया पर मैं पराये पुरुष को मुख को नहीं देखूं पर कोई ने भी साख भरने खातर उठे बैठा दियो। गारा भरने खातर कोई ने भी उठे बैठा देवेगो। राजा गंगा जी पे बिछावन करके बैठ गयो। एक सुआ ने पिंजरा में टांग दियो उन्हें भी बैठा दियो। उठी ने वह आई पहली पैड़ी पर पग धर्यो जदि बोली हे कत्तक ठाकुर हे दामोदर 5 पांडु छठो नारायण भीमसेन राजा बिन पापी ने नींद आ जइयो और मैं सतकी हूँ तो मेरो सत राख दिए। राजा ने तो नींद आ गई और वह नहा धोकर जान लगी तो सुआ ने बोली कि सुआ सुआ सूटा गले घालूंगी हार मेरो सत राखिए मेरी वीरा। सुओ बोलियो कि कोई वीर भी साख भरया करे हैं के वही उकारा भरया करे हैं। जदि वह बोली कि सुआ सुआ सूटा पग घालूंगी घेवर मेरो सत राखिए मेरा देवर। सुओ कहो अच्छा भाभी मैं साख भर लियो। वह तो कहकर चली गई। राजा हड़बड़ाकर उठता है सुआ ने पूछो कि सुआ सुआ सूटा वह आई थी के किसी की थी। सुओ बोलियो कि अब किसी बिजली होली किसी झल और केला किसी कामड़ी गुलाब को सो रंग। राजा सोचो कि आज तो मैं आंगली चीर कर ही बैठूंगो फिर नींद ही कोनी आवेगी। फिर दूसरे दिन राजा आंगली चीर कर ही बैठ गयो। वह आई प्रार्थना करती आई उन्हें राजा ने नींद आ गई। नहाकर फिर जाने लगी तो सुआ ने साख भराकर चली गई। राजा उठो और फिर पूछो सुआ वह आई थी के तो सुआ ने काल की तरह ही जवाब दे दियो आई थी। आज फिर राजा बोलियो कि आज तो मैं आँखिया में मिर्च घाल कर बैठूंगो फिर नींद कोनी आसी। तीसरे दिन मिर्च घाल कर बैठ गयो। वह बैया ही प्रार्थना करती आई और सुआ ने साख भराकर चली गई। राजा सोचो कि आज तो मैं सोड़ा को ही बिछावन करके ऊपर बैठूंगो फिर नींद कोनी आवेगी। उन दिन भी उन्हें नींद आ गई। वह पाछे फिर नहा धोकर चली गई। फिर 5वां दिन राजा कथा की कहो कि आज तो मैं आग की अंगीठी पर बैठूंगो। उन दिन भी प्रार्थना करती आई और वह नहा धोकर चली गई। आज तुम मेरो सत राखिए
राजा ने नींद आ गई। वह सुबह ने साख भराकर चली गई और साख भरागी और कहो कि सुबह ने कहकर चली गई कि पापी ने कह दिए कि मेरा 5 दिन तो पूरा हो गया, अब मेरा माड़ा मोचड़ी उल्टा दे देवेगो। थोड़ा दिन बाद राजा का कोढ़ निकले आयो, त्राही पुकारने लाग्यो। ब्राह्मण ने जाकर पूछ्यो कि मेरे सारा शरीर में जलन कहिया होने लागी। ब्राह्मण बोल्यो कि ते तो कोई पतिव्रता स्त्री पर पाप धर्यो है, बिन कैसे जलन होने लगी। राजा पूछ्यो कि अब कहिया ठीक होवेगो। ब्राह्मण बोल्यो कि बे ने थे धर्म की भैन बनाओ और उनका नहायोड़ा जल से नहाओ तो थारी जलन मिटेगी, नहीं तो नहीं मिट जासी। जद राजा माला मोचड़ी लेकर वो के घर गयो और साहूकार की ने बोल्यो कि ये तेरी बहू का है, गंगा जी पर भूल आई थी सो उन्हें दे दे। कह दिए कि वह आपका नहायोड़ा जल से मन्ने नुहा देसी। तो साहूकार को बोल्यो कि वह तो पराये पुरुष को मुख भी कोनी देखे, तू ही इस नाली के नीचे बैठ जा, वह नहावेगी यदि तेरे पे पानी पड़ेगो। राजा नाली के नीचे बैठ गयो, नहायोड़ा जल से नहा लियो। उनकी काया कंचन जैसी होगी। हे पचई भिक्षु, कत्तेक देवता साहूकार की बहू को सते राख्यो, सो सब को सते राखिए, अपना सारा परिवार को राखिए। यह पच भिक्षु की कहानी है कत्तेक देवता की। और एक के बाद विनायक जी की कहानी भी कह लेवे। विनायक जी महाराज दादो भरल्यावे धन को गाडो, विनायक जी महाराज बोलो भरल्यावे धन को जोड़ो, विनायक जी महाराज रंगो चंगो, बिंद्रावन में बड़ो सुरंगो, गिलड़ी में घी दियो, तेलड़ी में तेल दियो, देड़ भरी खुसड़ा के दियो, भोवा की मिट्टी बोली दियो, घोड़ा को दड़बड़ाट दियो, मोटा मोटा रोटा दियो, जाबर जोला बेटा दियो, राजीड़ा को राज दियो, नयो पुराणो नाच दियो, कंठ मोकड़ो बेडो सांकड़ो खो पानी दियो।